क्या आप दो जानवरों की आवाज को पहचान सकते हैं? क्योंकि 96% लोग तो जानवरों की आवाज को पहचान ही नहीं पाते हैं। चलिए टेस्ट करते हैं। इन दो जानवरों को ध्यान से देख लो और इस आवाज को ध्यान से सुनो। अब बताओ, ये आवाज किस जानवर की थी? ये आवाज थी गधे की। जिसे पहले से पता था सिर्फ वही लाइक करेंगे। नंबर 2, अब इस दो जानवरों को भी ध्यान से देख लो और अब इस आवाज को सुनो। अब बताओ, ये आवाज किस जानवर की थी? अगर आपने इस जानवर की आवाज को पहचान लिया तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर कमेंट में इस जानवर का नाम बताओ।